हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस, बहुत टाइम बाद हमारे चैनल पे जो यूट्यूब चैनल है हमारा, बहुत टाइम बाद हमारे चैनल पे बड़ी वीडियो आ रही है। और ये वीडियो पूरी देखना एंड तक। आपके नॉलेज के लिए, ये आपके कोर्ट के लिए, आपके नॉलेज के हिसाब से ही बना रहा हूँ मैं। जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है वो आपसे शेयर कर रहा हूँ इस वीडियो में। तो जैसे कि अभी जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन ऑन कर लो। और जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम लोग ने मिनी व्लॉग चैलेंज लिया 100 डेज का। तो 100 डेज का मिनी व्लॉग चैलेंज हम लोग इंशाल्लाह पूरा करके रहेंगे। उसमें भी प्यार दिखाओ और यूट्यूब पे भी प्यार दिखाओ। इंस्टाग्राम पे शेख के व्लॉग्स करके उस पे जाओ, फॉलो करो, लाइक करो, शेयर करो। और कैसे लग रहे हैं आपको व्लॉग डेली के, बताओ कमेंट सेक्शन में। और ये हमारे यूट्यूब चैनल पे भी 1K सब्सक्राइबर होने वाले हैं जल्दी, वो भी पूरे करो। ये तो 1K कुछ नहीं, हमें 50K सब्सक्राइबर तक जाना है गाइस। तो आप लोग भी बताओ आपको क्या कंटेंट चाहिए। आप लोग आपके आपको किस तौर पे, किस इस पे बेस पे वीडियो चाहिए, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, तो मैं उस बेस पे आपको वीडियो दूंगा इंशाल्लाह। और हमारे मिनी व्लॉग्स तो डेली आ रहे हैं जैसे कि आपको पता है। तो मिनी व्लॉग्स को भी आप लोग सपोर्ट करो और उसके कैसे लग रहे हैं वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ। तो गाइस, स्टार्ट करते हैं अभी। जिस हिसाब से मैंने ये वीडियो आज शूट कर रहा हूँ, जो वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, वो वीडियो को अभी आगे ये करते स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, अभी जैसे कि बहुत लोगों के पास एग्जॉटिक बकरे हैं, एग्जॉटिक गोट्स है। तो जैसे कि कश्मीरी हो गए, जिंग हो गए, बैंटम हो गए, बन्नूर हो गए, बहुत सारे ब्रीड्स है। तो उनके अंदर मेंटेन करने में बहुत हालत खराब हो जाती है, बहुत परेशानी होती है। तो गाइस, जैसे कि मैं आपको अभी जो बताने वाला हूँ, मेरा बेस्ट एक्सपीरियंस है। और मतलब मैंने किसी से ना सीखा, और अब जो भी अपने फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह अपन खुद से ही सीख के खुद से ही करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो गाइस, जैसे कि मतलब आज जो वीडियो में आपको नॉलेज मिलेंगी, छोटी नॉलेज है बट इंशाल्लाह आपके लिए बहुत बेस्ट रहेंगी, जो एक्जोटिक बकरे पालते हैं उनके लिए। तो गाइस, पूरी वीडियो देखो। तो अभी जैसे कि एग्जांपल, आपने तो थंबनेल से जान लिए रहेंगे ये तो ये किस टॉपिक पे वीडियो बनने वाली है। तो पश्मीना बोलते हैं जिसे, ऊन बोलते हैं। तो वो पश्मीना और ऊन, जो और बहुत लोग क्या बोलते हैं वो मुझे नहीं पता, लेकिन अपने इंडिया में पुणे में तो पश्मीना ऊन बोलते हैं। तो ये एग्जोटिक ब्रीड में बहुत निकलती है। कश्मीरी बोलो, जिंग बोलो, ये बैंटम बोलो, ये बाकी से ब्रीड्स में बोलो। तो वो ब्रीड्स में बहुत निकलता है ये। और बहुत से लोग क्या करते हैं मतलब ड्राई बकरा भी सूखा है, तो बकरे को ऊपर से कॉम मतलब कंघी करके निकाल दो। तो उसमें बहुत तकलीफ होती है, बकरा बहुत सताता है और बकरा एक जगह पे रुकता नहीं है। ठीक है, जैसे कि अभी आप लोग ने यूज कर रहेंगे, ये चीज आपने ट्राई कर रहेंगे, आपको पता है। जिसने जिसने ऐसा किया है यूज, तो कमेंट सेक्शन में बताओ उसको कितनी परेशानी आती है। तो और फिर उसके बाद मतलब बकरा रुकता नहीं सही से एक जगह पे, और आप पश्मीना निकालते हो तो उसमें भी बहुत तकलीफ आती है, वो निकलता नहीं है कॉम से। पश्मीना बोले तो जिसको बकरा बनाता है खुद, मतलब जैसे कि एग्जांपल, ठंडी वगैरह के सीजन में बकरे बहुत बनाते हैं, ताकि वो खुद को ठंडी से बचा सके। जितना मेरा एक्सपीरियंस है, जितना मेरे को नॉलेज है, उसी हिसाब से। तो बहुत से लोगों का सोच अलग है, बहुत से लोगों की नॉलेज अलग है, तो उसको मैंने नाम रख रहा हूँ, लेकिन मैं मेरा नॉलेज बता रहा हूँ आपको। तो उस पे आपको उसको इजी वे में कैसे निकालना है मैं वो बता रहा हूँ आज ये वीडियो में। तो वो आप जब आप बकरा नहलाते हो ना गाइस, तो आप बकरे को जब वॉश देते हो ना, अभी एग्जांपल समझो, आज आपने वॉश दिए बकरे को, फर्स्ट वॉश दिए, आप शैम्पू से बोलो, ज्यादातर बेस्ट है शैम्पू। एक्सोटिक बकरे पे ना आप साबुन यूज करो, कौन सा भी ना दूसरा प्रोडक्ट यूज करो। जो हम लोग नहाते हैं ना शैम्पू से, वो शैम्पू यूज करना बहुत बेटर है, उसका रिजल्ट बहुत बेस्ट है। साबुन वगैरह सब एग्जॉटिक ब्रीड पे, आप खुद के बाल पे भी साबुन लगा के देखना, वेस्ट आपके बाल की क्वालिटी, आपका बाल डैमेज होगा, बहुत चीजें इफेक्ट करती है ये जो साबुन है। और जो बहुत से चीजें है लोग यूज करते हैं, अभी मैं उसका नाम नहीं लूंगा, दूसरे लोग क्या यूज करते हैं वो सब चीजें अलग है। लेकिन गाइज, आज मैं जो बता रहा हूँ, अभी एग्जांपल आपने डव शैम्पू लिया, डव शैम्पू से आपने बकरे को वॉश दिया पहला, उसके बाद फिर वो डव शैम्पू से पहला वॉश देने के बाद आप सेकेंड वॉश भी दे सकते हैं। अभी मैं 2 या 3 वॉश देता हूँ एक बकरे को, जैसे कि। तो 2-3 वॉश देने से क्या बेनिफिट्स है, पहले वॉश में तो गंदगी निकलती है, और दूसरे वॉश में भी और बेटर अंदर के भी गंदगी निकलती है,
और प्लस जो पीलापन है ज़्यादा वो भी निकलता है। तो जैसा कि आप लोग नहीं ले सकते वैसा हम जो टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो टॉपिक में लेता हूँ। पश्मीना, तो पश्मीना को आपको कैसा वे में निकलना है, इजी वे में आपको क्या करना है गाइस, आज अभी आपने बखर हिलाए तो आपको उसको कंडीशनर लगाना है, जैसे कि डव कंडीशनर होगा, बाकी कंपनी के भी कंडीशनर आते हैं, लेकिन आप ज्यादातर डफ कंडीशनर यूज कर सकते हैं, बहुत बेस्ट है। तो आपने उसको क्या करना है, अच्छा भरपूर मात्रा में डफ कंडीशनर लगा के 2 मिनट छोड़ देना है बकरे को, जैसे कि 2 से 5 मिनट आपके पास टाइम है, 1-2 बकरे वाले कर सकते हैं। 2 से 5 मिनट छोड़ के आपने फिर गिल्ले आंग पे ही उसको पश्मीना निकालना है, जितना निकल सकता है आपसे, एकदम इजी से निकलेगा, एकदम इजी। अगर किसी ने ये चीज नहीं ट्राई की है ना, मेरे को तो नहीं लगता, लेकिन मैंने किसी किसी को ना देखा हो ना किसी से सुना हो, मैंने खुद पर्सनल यूज किया हो ना, तो मैं आपसे शेयर कर कि मतलब अभी बहुत से लोगों को मैंने तो नहीं देखा हो यूज करते हुए, ना मैंने किसी से सुना हो, ये अपना फर्स्ट टाइम और अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो मैं बोला आपसे शेयर करते हैं, अपनी नॉलेज आपसे शेयर करता हूँ मैं। तो गाइस जैसे कि आपने अभी कंडीशनर लगा के जितना हो सके आपने उतना निकाल लिया, तो उसके बाद बकरे को वॉश करके वापिस से छोड़ देना है, ड्राई होने देना है। ड्राई होने के बाद फिर आपने वापिस जितना पश्मीना है उतना निकालना है, आपकी जगह पे बकरा बांध के। मेरा तो अभी एग्जांपल, मेरा जीन जो है वो मेरे को बहुत सताता है, तो वो केज में बेटर निकालने देता है मेरे को। जैसे कि आपके बकरे जा आपको अच्छा मतलब सही ज्यादा ना सता रहे रहेंगे वो टाइम पे आप, या फिर किसी की हेल्प लेके आप कर सकते। तो आपने क्या करना है, बकरा जब ड्राई हो जाएगा, पूरा सूख जाएगा, उसके बाद आपने वापिस से क्या करना है आपको, कॉम से पश्मीना पूरा जो है ऊल वो निकालना है। तो देखेंगे गाइस आप कि पहले आप जब जो तरीके से ऊन निकालते थे और अभी आप ये तरीके से ऊन निकाल रहे ना गाइस, तो आपको इतना बेनिफिट, इतना डिफरेंस देखने को मिलेगा, इतना कि आप यकीन नहीं मान सकते। मतलब बकरा भी सुकून से खड़ेगा, और बकरा भी सुकून से खड़ेगा, और प्लस ऊन जो है वो इतना इजी नहीं निकलेगा ना, ऐसा आप बकरे के आंग पे कंगे ऐसा फिरेंगे ना, ऐसा निकलेगा, ऐसा निकलेगा। क्योंकि क्या होता है, और दूसरी बात, जैसे कि आप अभी अपना ये कंडीशनर लगाएंगे ना बकरे को, तो आप देखेंगे कि आपके हाथ पे, पर्सनली आपके हाथ पे ऐसा जो ऊन है बकरे का, पूरे जो डैमेज बाल है पूरा इसे ऊन बोल रहा, ऊन ऊपर के बाल की तो बात ही छोड़ो, अंदर जो ऊन निकालने की बात चल रही है अपनी, तो वो ऊन ऐसे हाथ में लग जाएंगे आपके। और दूसरी बात, अभी जो बकरे वाले हैं तो उनको ये चीज पता होंगे कि ये सब चीजें करना कितना इंपॉर्टेंट है, इसके वजह से वीडियो गेम में भी बहुत प्रॉब्लम आती बकरे को। बकरा खाएगा बट बकरे के आंख को लगेगा ना। अब गर्मी जैसे कि चालू है, मार्च का एंड है, मार्च अप्रैल में, तो गर्मी का सीजन है ये, तो गाइस इसमें आपको ये चीज का ध्यान रखना है, ऊन निकालना पड़ेगा, और ऊन निकालने के बाद आपका बकरा मेंटेन भी रहेगा, ज्यादा कम हाफेगा, एक्जोटिक बकरों की बात करो कम हाफेगा भी वो, और आपको रिजल्ट भी अच्छा देगा। तो आपको कैसा ये इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको कैसी लगी, आपको ये नॉलेज कैसे लगी, कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ। और चैनल को जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और हमारे 1K सब्सक्राइबर कैसे भी कंप्लीट कर दो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इंशाल्लाह। ऐसे ही आपको किस टॉपिक के बेस पे वीडियोस चाहिए कमेंट सेक्शन में बताइए, इंशाल्लाह हम वैसे वीडियोस लाएंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज।